दोस्तों आपने कई बार सुना होगा कि छींक रोकने से आपकी जान जा सकती है। देखते आइए इसके पीछे कितनी सच्चाई होता क्या है कि जब भी आपको स्नीजिंग आती है तो लॉट ऑफ एनर्जी आपकी बॉडी के अंदर क्या हो जाती है, इकट्ठी हो जाती है अगर आप इसको रोकने की कोशिश करते हो। अब इससे क्या होता है, जब आप रोक लेते हो तो हो सकता है आपके जो ईयर ड्रम है वो रप्चर हो जाए या जो आपकी आँख की ब्लड वेसल्स है उनके अंदर ब्लीडिंग हो जाए। कई लोग कहते हैं कि आपके लंग्स कोलैप्स हो जाएंगे, ब्रेन एन्यूरिज्म हो जाएगा। ये सब क्लेम गलत है। छींक रोकने से आदमी की जान नहीं जाती, लेकिन छोटे मोटे नुकसान